हेलो गाइस, अभी मैं जा रहा हूँ अपने बाइक की फुल सर्विस के लिए, क्योंकि मुझे लद्दाख की ट्रिप के लिए निकलना है। तो उसके लिए फुल बाइक की सर्विस मैंडेटरी है। तो अभी मैं सर्विस करवाने जा रहा हूँ फुल, और कुछ चीज़ें चेंज भी करवानी है, जैसे कि मेरे को चेन चक्कर चेंज करवाना रहेगा। और पिछले वाले टायर में 2 पंचर भी है, तो मैं सोच रहा हूँ टायर भी चेंज करवा दूँ, क्योंकि रिस्क नहीं ले सकता। ड्रीम राइड होने वाली है लद्दाख की, तो कोई रिस्क नहीं चाहिए। तो अभी पहुँचते हैं रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर पे, और वहाँ पे मिलते हैं गाइस। तो सर्विस सेंटर पहुँचने को है। जो सर्विस सेंटर का एड्रेस है अहमदाबाद में गुरुपुर, जो गुरुपुर रोड है उसी के ऊपर है रॉयल एनफील्ड का सर्विस सेंटर है। और मेरे अब तक की जो बाइक ली है तब से लेकर अब तक की सारी सर्विस वहीं पे हुई है। तो हमको यू टर्न लेके सामने की ओर जाना है। सर्विस में रखना है। जॉब से रेडी हो गई है, और अभी हमारा बाइक जा रहा है सर्विस के लिए। तो हमारी गाड़ी लग चुकी है, अभी इसका काम चालू होगा। तो अभी हमारा काम स्टार्ट हो चुका है। भाई आपका नाम बता दीजिए। मेरा नाम संदीप है। संदीप भाई हमारा बाइक का पूरा काम करेंगे। सबसे पहले क्या करने वाले हो? क्लच कवर खोलेंगे। ओके। और उसके बाद आगे का स्पॉकेट डालेंगे। ओके। आगे का स्पॉकेट डालने के बाद पीछे के स्पॉकेट पे जाएंगे। ओके। अभी चेन चक्कर का काम चल रहा है। हाँ, अभी चेंज। ओके, सबसे पहले चेन चक्कर चेंज होगा। उसके बाद ऑयल चेंज। ओके। चेन चक्कर चेंज करने के लिए पूरा का पूरा एग्जॉस्ट पहले निकालना पड़ेगा। तो अभी एग्जॉस्ट निकाला जा रहा है। ऑयल निकाला जा रहा है, ऑयल चेंज करना है इसलिए।
आगे का पूरा पार्ट खुल चुका है। और पूरा ऑयल भी खाली हो चुका है। ये वाला चक्कर में आएगा ना? हाँ, ये चक्कर नया आएगा स्पॉकेट के साथ, और ये सब मिट्टी निकल जाएगी। ओके। पॉकेट पूरा पेट्रोल से ही क्लीन होता है। हाँ, दूसरी चीज़ यूज़ कर सकते हैं अपने, पेट्रोल से अच्छा रहता है। पेट्रोल से क्लीन करने के बाद एयर प्रेशर से क्लीन करते हैं। एकदम क्लीन हो गया, देख सकते हो। ये वाला जो पूरा डब्बा है वो पूरा का पूरा पेट्रोल यूज़ कर दिया है क्लीन करने में। ट्यूब में क्या ग्रीस है? ग्रीस नहीं, ट्यूब है, आरी सीलेंट है, ओके। कंपनी की है, कॉस्टली है पर अच्छी है। यहाँ से ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम बहुत होता है, ओके। इधर ट्यूब मारनी ज़रूरी है। इस ट्यूब से क्या होगा? ये जो पैकिंग है वो प्रॉपर चिपका रहेगा। जो पैकिंग भी रहता है उसमें भी नॉर्मल भेज आता है, पर ट्यूब के कारण भेज नहीं आएगा। ओके। अभी ऑयल फिल्टर डाला जा रहा है। अभी पूरा पीछे का पार्ट खोला जा रहा है, पीछे का चक्कर चेंज करने के लिए।
ये चेन चक्कर का पीछे का भाग निकाला जा रहा है। बाइक का पूरा काम चालू है गाइस। और यहाँ पे बहुत ही मज़ेदार बात यह है कि मुझे बहुत ही अच्छा वाला सपोर्ट मिल रहा है यहाँ पे। और तो ये सब सपोर्ट बहुत ही अच्छा कर रहा है और कोऑपरेट भी कर रहा है। और बारीकी से छोटी चीज़ जो भी है वो भी मुझे बताई जा रही है। जो मुझे नहीं पता है वो भी बताया जा रहा है कि आपको ये करना पड़ेगा, लद्दाख की ट्रिप के लिए ये चेंज करवाना पड़ेगा, ऐसे बताया भी जा रहा है। अभी पुराना वाला चेन चक्कर निकल चुका है, यहाँ पे नया चेन चक्कर लगाया जाएगा। ये पुराना वाला यहाँ पे पड़ा है। पीछे का नया वाला चेन चक्कर इंस्टॉल हो रहा है। हाँ ओके। चेन लॉक निकाल दिया, अभी चेन निकलेगी। ये पूरी चेन अलग कर दी है, अभी नई चेन लगाई जाएगी। रवि आओ ना भाई। लास्ट सर्विस में ही चेंज करवाया था, देख लेते हैं। पीछे के ब्रेक पैड भी चेंज हो रहे हैं। प्रॉब्लम हो ना, गाड़ी बंद हो जाए, फ्यूल पंप बंद हो जाए, फिर रास्ते में वो हेडलाइट बंद हो जाए, तो हेडलाइट का रिले ये है, ये सेल का रिले है, ये पावर रिले और ये पंप रिले, और ये साइड स्टैंड रिले है जो अपने गाड़ी घेर में पाते हैं और बंद हो जाती है, ये वो रिले। इसमें ये वाले जो आपने दिए वही इसको अटैच करोगे तो गाड़ी का जो प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। ओके।
हमारा जो बाइक जहाँ पे हो रहा है वो ये वाली लोकेशन है, गुरुकुल रोड पे है। लोकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अभी बाइक हमारा हो चुका है रेडी, देख सकते हैं आप। गाइस ये पूरा रॉयल एनफील्ड का स्टाफ है। और ये संदीप भाई है जिन्होंने हमारी गाड़ी की है पूरी कंप्लीट। और ये शैलेश भाई है, शैलेश भाई आई जाओ, जिन्होंने बहुत ही अच्छा सपोर्ट किया है हमको ये सब वीडियो शूट करने में और गाड़ी को कंप्लीट करवाने में।